इस खेल को सुलझाने चक्कर में बहुत सारे लोग पागल ही हो गए। आपको एक भूल भुलिया जैसा लकड़ी से धागे को निकाल लेना है, पर लकड़ी के अंतिम में एक गोल आकर का रिंग ने रोक के रख लेता है। रस्सी बिना रिंग के तो निकल जाता है। आपको बिना लकड़ी को तोड़े और रिंग को कूच न करके रस्सी को निकाल लेना है। बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे ये तो मुमकिन ही नहीं है, पर ऐसा नहीं है। ये खेल को बहुत साहतिर इंसान ने बनाया है, जिसका वजह से इसको सुलझाना थोड़ा मुश्किल तो है। अगर आप इस रिंग को निकाल नहीं पाए तो मैं निकाल के देखा देता हूँ, पर उसको देखने से पहले मुझे इग्नोर मत करना। मैं दुर्गा माता हूँ। आज जो भी मुझसे मांगेगा मैं तुम्हें दूंगी, मगर तुम्हें मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक कर फॉलो करना होगा और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में जय माता दी जरूर लिख देना। और दोस्तों, आपको रस्सी को बाहर वाला भाग को रिंग के अंदर डालना है और फिर उसी रस्सी को लकड़ी से बाहर निकालना है और अंदर निकालने से रस्सी बाहर निकल जाता है।